नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरेश पठानिया और आप देख रहे हैं एक्टिव न्यूज। उपजिला बसोली के करीब 2000 आबादी वाले शीतल नगर की स्कूल को जाने वाली वे सड़क जिसे पिछले 2 वर्ष से प्रशासन नहीं बना सका। इस सड़क मार्ग पर लगभग 1000 बच्चों का रोजाना पैदल आना जाना लगा रहता है, क्योंकि ये मार्ग शीतल नगर के सीनियर सेकेंडरी स्कूल को जाता है। इसकी हालात काफी खराब थी, कोई फरियाद सुन नहीं रहा था, इसलिए गांव के कुछ नवयुवकों ने इसे खुद ही बनाने का निर्णय लिया। उनका कहना था कि कुछ वर्ष पूर्व उन्हीं ने इस सड़क की रिपेयर की थी। उन्होंने आज दिन भर मेहनत कर लगभग 1 किलोमीटर लंबे मार्ग को चलने के लायक बनाया। पेश है इस संबंधी टीम एक्टिव न्यूज की एक रिपोर्ट। Like the video, subscribe to the channel and press the bell icon for latest video updates. बहुत अच्छा लगा। गांव के कुछ नौजवान श्रमदान करते हुए, श्रम सेवा करते हुए काफ़ी अच्छा लगा। आज का यूथ कितना सचेत है और विभाग पर निर्भर ना होके स्वयं की प्रेरणा से काम करने में तत्पर। हमारे साथ यहाँ पर नवयुवक, इनसे बातचीत करते हैं। हाँ जी, बहुत अच्छा लगा आपसे। ये सब एक देश का युवा जब ऐसी अपनी जिम्मेवारी समझकर काम में लगता है तो अच्छा लगता है। क्या कहना है आपका इस बारे में? जी, यहाँ पे स्कूल है, हाई सेकेंडरी है। जी जी, ये आज़ादी से पहले का स्कूल है ये। जी बिल्कुल। तो आज तक यहाँ पे रोड नहीं बन पाया। जी जी, बहुत लीडर आए इधर, तो अब हमने खुद ही जिम्मा उठाया यहाँ का। बहुत अच्छा। तो क्या कहना है आपका इस बारे में? विभाग ने इसके बारे में कुछ ऐसा किया नहीं कि आपको खुद काम अपने हाथों में लेना पड़ा? अच्छा भी एक प्रयास है, ऐसा नहीं है। इस रोड का काम 2 साल से चल रहा है। तो सुनने में आया कि 10-11 लाख का काम है। टैल भी आई हुई है और बस स्टैंड टू ये रोड 1 किलोमीटर है सारा। आज तक ना टैल अड्डे पे पड़ी हुई वैसी पड़ी हुई है। पहले भी ये रोड हमने खुद बनाया था, आज से 10 साल पहले। फिर डिपार्टमेंट में आया, पैसा लगा इस रोड पर। यहाँ से गाड़ियाँ गुजर रही थी, आज के टाइम यहाँ से बाइक तक नहीं गुजर सकती है। तो आज हमने सोचा संडे है, फ्री टाइम है, सुबह से लगे हम 5 बजे से। हमारा ये जिम्मा है कि यहाँ पर जो 800-900 बच्चा आता है, उनको आने में प्रॉब्लम होती है। हर कास्ट का बच्चा यहाँ आता है, हिंदू क्या मुस्लिम क्या। हमारी यही तमन्ना है कि हमारे गाँव में एक अच्छा रोड बन जाए। जी हाँ, आप देख पा रहे हैं जो रास्ते की स्थिति है, जो हालात हैं यहाँ काफ़ी मुश्किल है। इस रास्ते पर, इस सड़क पर चलना, वो चाहे गाड़ी के साथ हो चाहे पैदल हो। तो हम इनके प्रयास को सैल्यूट करते हैं।